एक छोटे गांव में एक कुत्ता, एक बंदर और एक आदमी रहते थे। कुत्ता वफादार था और हमेशा गांव की रक्षा करता था। बंदर चालाक था और सब शरारतें करता था। आदमी दयालु था और कुत्ते और बंदर दोनों की मदद करता था। एक दिन बंदर ने कुत्ते का खाना चुरा लिया और कुत्ता बहुत दुखी हुआ। कुत्ता मदद के लिए आदमी के पास गया। आदमी ने बंदर से बात की और कहा कि खाना वापस दो और दयालु बनो। बंदर ने अपनी गलती मान ली और माफी मांगी। उस दिन से कुत्ता, बंदर और आदमी अच्छे दोस्त बन गए और खुशी से रहने लगे।